सुन कर लो, तेरा लास्ट और फाइनल टास्क है। अगर इसको तूने पूरा कर लिया तो तू पार्टी करने जा सकता है। और हाँ, चांस केवल एक बार मिलेगा। हाँ ठीक है चंपा, पहले तू करके दिखा। चल ठीक है, अब ध्यान से देख। देख लिया ना अच्छे से? ये तो आसान था, अब तू मेरा देख चंपा। मैं इस पत्थर से इस गुब्बारे को देख कैसे तोड़ता हूँ। अरे बाप रे,